अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़ोइम स्तासु मलगरे नेमत रोशन हाजिर में नवी वीडियो सरा दा वीडियो अवल तासु गोरी के दर तवाय ما دا वीडियो अपलोड करी व ज़्यादा मलगरी वही चुपदी की दा टक वाला आवाज संग लगी दा क्रिकेट सा साउंड दा स्ट्रोक वाला साउंड पके संग लगी नो डेरा आसान तरीका बिल्कुल पके मुश्किल से नष्टा दा वीडियो रा सर पूरा वगोरे बिल्कुल भी पोए शे ची दा सी एडिटिंग संग की नो राजी जुद मोबाइल गड स्क्रीन था ची तशोकम ची संग की कुछ फर्स्ट टाइम दा वीडियो गोरी और चा चैनल ने सब्सक्राइब करे सब्सक्राइब कई को फेसबुक पेज है फॉलो कई और मलगर सर शेयर कई राजी जुद मोबाइल स्क्रीन था टोल नमक के बता सुदा से वो कई जराब शेख पल मोबाइल के बाद कपकट एप्लीकेशन खोलाओ कई कपकट एप्लीकेशन हम खोलाओ को दिलता बता न्यू प्रोजेक्ट हो या न्यू प्रोजेक्ट ना बाद बता सु क्रिकेट वाला खपल वीडियो रवाले चिकम के तासो हिटिंग कले दे और 10 वीडियो बता सु शूट का तासो चल को कलम द बैटिंग नंबर हो बैटिंग हम काओ न जानता मोबाइल पे यूजी के दई चा गजीना तासो विकेट और से बाउंड्री कवर कीगी नु तास तो कम बालू न कीगी पागे के हिटिंग हम राजी विकेटम पके लगी मिसम पके की नु तास तो मिस बालम डिलीट कवई चा न विकेट उष्टिले गम डिलीट कवई और सिर्फ चकी और चौकी प्रे दई नु हगा बता संग कट कवई अगर पर आसान तरीका रा गोरे चिकम जी पूरता मिस बालिंग कले कना मिसाल पता और दीज नवाले दीजा पूरी मिस बाल है नुजे दा काट को मन 10 स्प्लिट बव होई पे बदीजा पूरा शी मिस बाल बदीजे पूरी दे दा बव होई बे पदी ऑप्शन माने क्लिक को के गोरे दीजी के पदी बा क्लिक को कई और दलते बता सो ले और लगे जूम को मगो तो मदद से बेला जूम कई दा वीडियो पदी बाने क्लिक को के बे बस दा डिलीट ऑप्शन होई ना मिस बाल बती डिलीट शी होमा ऑलरेडी क्लियर करे दा वीडियो शॉर्ट जोड़ो मत वीडियो उगदानी शी मिसाल बता और दा टोल हिटिंग दे सही दा पदी बाने मखफल आवाज से कम दे दा जीरो कई उस पर फिर चकी आवाज़ संग लगोई जगह टक वाला आवाज़ ही नगद बार बता सो कि चराब शेख खपल टिकटॉक था टिकटॉक की जमा अकाउंट हम राड़ा वाले शिप जमा चिकम अकाउंट है दगोर दा जमा अकाउंट है जमा भी अकाउंट किम दा क्रिकेट वाला वीडियो गानिश दे दादे देने में सिव कवे शे को देने ने सिव कवे राबा शी सर्च था और पर सर्च के बदल तो सर्च कई गो रखा 6 हिटिंग साउंड चिता सु सर्च कई नो दिल तो बता तो मुख्तलिफ दा कशांत की वीडियो गाने राशि चिकम साउंड हम टक वाला स्तास को की अक्का बजान ला डायरेक्ट सेव कई मिसाल बता और दा कशांत के सेव बे कई नुमा ऑलरेडी सेव कले दे बाकी तरीका तक हम चिसंग बेब से लगा कपकट एप्लीकेशन के बता वीडियो रागस्ती वीडियो में रागस्ती गोरे दीज न लगदी सिम किजू गो रखा चिप कमजी की शॉट वही पाक जी के बमंगा टक लगो गो होता पदी जी की दे टक आवाज पदी जी के लगा वाली धीरे बार बता चलो कई चिराबा शे गो रखा जल्द बेता सुलर के लिए ऑप्शन ऑडियो ऑडियो च क्लिक होकर नुबे बदलता एक्सट्रैक्ट ऑप्शन दर के लिए एक्सट्रैक्ट ऑप्शन चू होई नु दिलता बस्ता सो अक वीडियो रवाली कम चता सो टिकटॉक ने सेव कलेला अगा टक आवाज च पके दे नु मा जमा सर दा वीडियो बदे के टक आवाज दाज सेव को दा मु सेव कलेना गोरे बदी जी की चता सो कले वीडियो प्ले के गोरा अगा टक आवाज बदी जी की राजी खा गोरे चिकम जी पूरा टक आवाज है अकसर बा टक बापरे दे बाकी एरिया डिलीट की संग बे डिलीट कोई बदे बा क्लिक हो गई द स्प्लिट ऑप्शन बो द एरिया बम डिलीट कई आओ बदी जी बा क्लिक हो गई द एरिया बम डिलीट कई सिर्फ द टक पाते शो बदी जी की द टक आवाज पाते शो बकम जी की साथ स्ट्रोक दे गो रहा था साथ स्ट्रोक बदी जी के द टक बरावली ने दीजता बदी बा क्लिक हो गई और द दबा कजी पूरा वाले जैसे पदीजी के द साउंड बिल्कुल दा टक बराबर के गोरो दा ये पदीजी की बाल लाख ली गोरो दा टक और दा बेटा बाल चिकम दे कम जी की बेटा बाल मिलावी की पक्का जी बटक वाला कोई दा यो शॉट शो जो दुम शॉट ते बराबर न पदी बाने बकले को कई दिल दे बता सो ऑप्शन दर के लिए ऑडियो बकले को कई और दिल दे बता सो ऑप्शन दर के लिए कॉपी हुआ दा दुम टक बस्ता सो जुड़ सी दुम शॉट पे कम जी की गोर दुम शॉट पे कम जी की पदी जी की देखा पदी जी की दुम शॉट दे तासो बदी बाने क्लिक हो गई और दा बदी दी जी लरावळे टक जिले बेरावळे गोरव दखा दा दुम टक शो लेकिन मतलब पकम जी की चे बेट और बाल मिलावी की पक खजीदा साउंड लगा हुई बेचे बदरेम लगा हुई बदी बाने बा क्लिक हो गई बे पे कॉपी हुआ हुई बे बदरीम चिकम दे बदरीम बाने वो लगा हुई बे चुप सलोरम लगा हुई सलोर बे पे वापस क्लिक हो गई क्लिक पे पता ऑडियो का हुई और कॉपी पे आखलाई बेदलता ऑप्शन दे दा कॉपी नता सो आका वड़ई और पकम जी टक ऑप्शन दे पागे लगा वही नो चिता सो कला पटोल बाने टक बराबर कई नो दागना बाद बे दास चलो के एक्सपोर्ट ला बाद से एक्सपोर्ट बदा फुल सर ता वर सो जो सर ता मोर सो बे सीधा तीर निशान हुआ होई नो ता सो वीडियो बागा साउंड वो लगेगी बे को अर्रा
गाना کې اپلوډ کوئ که په عام ساوند کې اپلوډ کوئ بل ساوند سره کوئ کو نه لګوئ خو په دې باندې خپل ساوند نه بندوئ به دا به پول کوئ په ټیک ټاک کې نو په دغه طریقه به ستاسو په کرکټ په ویډیو باندې دا ټک ساوند راځي نو امید ده چې په ښه طریقه به پوه شوي بیا کوم په څوک پوه نه شو نو ماته کمنټس کولی شي ملاویږو نور ویډیوګانو سره الله حافظ